हमने भी किया था 1.2 लाख का पीसी बिल्ड और उस वीडियो के एंड में मैंने बोला था कि भाई साहब बताओ कि कोई और पीसी बिल्ड करें कुछ और बजट में। तो मेरे को सबसे ज्यादा डिमांड मिली 50,000 से लेके 80,000 के बीच में। पहले मैं सोच रहा था 50,000 में बिल्ड करूं, लेकिन 50,000 में वैसी पीसी बिल्ड नहीं हो पा रही थी जैसे मैंने टाइटल में लिखा है ना, गेमर्स एंड कंटेंट क्रिएटर्स। तो भाई मेरे को बनानी थी वैसी पीसी बिल्ड जिसके अंदर आपको सारा काम हो जाए, बढ़िया गेमिंग भी कर सको, बढ़िया वीडियो एडिटिंग वगैरह कर सको, प्रोडक्टिविटी टास्क कर सको। तो मैंने बजट को बहुत ज्यादा तो पुश नहीं करा, अंडर 80,000 में आज पीसी बिल्ड करने वाले हैं। एंड सिर्फ नॉर्मल पीसी बिल्ड नहीं होगी, इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कंपोनेंट्स चूज करने हैं, किस कंपोनेंट का क्या सिग्निफिकेंस है, मतलब अगर हम प्रोसेसर चूज कर रहे हैं तो वो कैसे चूज कर सकते हैं। तो एक हाउ टू टाइप वीडियो भी हो जाएगी, प्लस परफॉर्मेंस, बेंचमार्क, गेमिंग वेमिंग, वो तो भाई साहब देखो हम करेंगे। अब पीसी बिल्ड करते हुए सबसे पहला कंपोनेंट हमें जो चूज करना होता है वो है प्रोसेसर। और आज की वीडियो में हम जो चूज कर रहे हैं वो है Intel Core i5 12400F, यानी कि i5 12 जनरेशन प्रोसेसर है और अंडर 80 के रहना था, तो मेरे को ये वाला ऑप्शन सही लगा। और इस प्रोसेसर की जो प्राइसिंग है वो आपको 12 to 13,000 के आसपास मिल जाएंगे। एंड ये जो प्रोसेसर है अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छी खासी परफॉर्मेंस देता है, वो मैं आपको आगे सारी दिखाई दूंगा। और वैसे प्रोसेसर चूज करते हुए ना हमारे को 4 चॉइसेस मिलती है, जैसे 3, 5, 7 और 9। फिर चाहे आप AMD में चले जाओ चाहे इंटेल में चले जाओ। इंटेल में i3, i5, i7, i9 होता है, AMD में Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7, Ryzen 9 होता है। अभी जो नंबर्स है ना 3 से लेकर 9 तक, ये परफॉर्मेंस को डिनोट करते हैं। अगर 3 है तो बिल्कुल एकदम एंट्री लेवल वाला पीसी हो गया, थोड़ा सस्ती वाली रेंज में, और परफॉर्मेंस भी आपको ठीक ठीक मिलेगी, ऑफिस वाले काम कर लिए नॉर्मल। 5 हो गया तो इंटरमीडिएट लेवल हो गया, लाइक 50,000 से लेकर बजट थोड़ा आपको ऊपर है 52, 70, 80 तक, तो उसके अंदर i5 या Ryzen 5 आ जाता है। फिर i7, Ryzen 7 हो गया थोड़ा हाई परफॉर्मेंस, और फिर 9 हो गया तो मतलब एकदम फ्लैगशिप मामला है, मोटी पार्टी वाली बातचीत। हमारे चैनल पे i9 Ryzen 9 की पीसी बिल्ड्स हैं, आप चाहो तो वो भी देख सकते हो मन बहलाने के लिए। और प्रोसेसर चूज करते टाइम मेनली होती है जनरेशन, जो आपको बहुत ध्यान रखनी है। जैसे i5 12400F है, यानी कि 12 जनरेशन वाला प्रोसेसर है। अब हम तो पीसी बिल्ड अंडर 80K कर रहे हैं, अगर आप 80K से ऊपर बजट पुश कर सकते हो तो आप i5 13 जनरेशन के लिए भी जा सकते हो, थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस आपको मिल जाएगी। और परफॉर्मेंस पता कैसे लगेगी, तो आप बेंचमार्क के नंबर कंपेयर कर लो, सिनेबेंच, गीकबेंच वगैरह के जो सीपीयू इंटेंसिव बेंचमार्क होते हैं ना, उससे अंदाजा हो जाएगा कि कौन सा प्रोसेसर कितने से कितना बेटर है। इतना ही बता सकते हैं, उसके अलावा तो भाई कंपैरिजन यूट्यूब पे भरपूर मिल जाएंगे आपको। अब प्रोसेसर चूज करते हुए कंफ्यूजन आता है, प्रोसेसर क्या क्या होता है ना, जैसे 12400F है, किसी के आगे K लगा होता है, किसी के आगे H लगा होता है, किसी के आगे HS लगा होता है, कोई KS लगा होता है, किसी के आगे X भी होता है और किसी के आगे कुछ भी नहीं होता, लाइक 12500, 13500, उसमें आगे कुछ भी नहीं होता। अब जो H और HS प्रोसेसर होते हैं तो हमारे को लैपटॉप में मिल जाते हैं। अब डेस्कटॉप में अगर आप जाओगे तो ज्यादातर आपको विदाउट सफिक्स वाले प्रोसेसर मिलेंगे जिसमें कुछ नहीं लिखा होता, फिर कोई F वाला मिलता है तो कोई K वाला मिलता है। K वाले होते हैं हमारे अनलॉक्ड, यानी कि आप उसमें ओवरक्लॉकिंग कर सकते हो, उसके अंदर iGPU भी होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम 12600K यूज कर रहे होते हैं तो उसके अंदर हमारे को ग्राफिक कार्ड लगाने की नीड नहीं होती है, हम डायरेक्ट प्रोसेसर से पीसी बिल्ड करके काम चला सकते हैं। लेकिन F वालों के अंदर कोई भी iGPU नहीं होता, iGPU मतलब डिस्प्ले आउटपुट के लिए आपको ग्राफिक कार्ड चाहिए होगा। ऐसे अलग अलग सफिक्स होते हैं जो आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हो, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, सब वीडियो लंबी हो जाती है, तो उससे आपकी प्रोसेसर की चॉइस काफी इजी हो जाएगी। अब पहला कंपोनेंट प्रोसेसर आपने चूज कर लिया, उसके बाद कोई ग्राफिक कार्ड और बाकी चीजों की तरफ जंप करने की जरूरत नहीं है। बाकी सारे कंपोनेंट से पहले आपको मदरबोर्ड को चूज करना है, आपका कौन सा प्रोसेसर है। इंटेल है तो इंटेल वाले मदरबोर्ड चूज करने हैं, AMD है तो AMD के मदरबोर्ड चूज करने हैं। मदरबोर्ड्स के अपने अपने सॉकेट्स हैं और अपने अपने चिपसेट्स हैं, जैसे B660, B760 हो गया, ये चिपसेट हो गए। और सॉकेट में आपने सुना होगा AMD में AM5 सॉकेट चलता है और इंटेल में अभी LGA 1700 चल रहा है, जो 12 जनरेशन, 13 जनरेशन, 14 जनरेशन पे भी LGA 1700 सॉकेट है। सॉकेट वही जहां पे आपका प्रोसेसर लगेगा। और यहां पे जो मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं वो है MSI की तरफ से मैक B660M मोटर वाईफाई DDR4। अब बजट हमने चूज किया अंडर 80K वाला, तो हमने मदरबोर्ड भी बजट वाला यूज किया। ये इंटेल वाला मदरबोर्ड है ऑब्वियसली, और ये मदरबोर्ड चूज करने का रीजन भाई इसकी लुक्स, यहाँ पे लुक्स बहुत बढ़िया मिलती है, प्लस जो इस मदरबोर्ड की कॉस्ट है वो हमारे को 15 to 16,000 के आसपास मिलती है, जो हमारी बिल्ड के हिसाब से बहुत सही है। एक तो इसके पोर्ट्स वगैरह काफी सही हमारे को मिल जाते हैं, वाईफाई 6 हमारे को इसके अंदर मिल जाता है, एंड यहाँ पे जो VRM के हीट सिंक्स वगैरह भी है ना, वो भी इसके अंदर अच्छी खासी मिलती है। परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाएगी जिस टाइप का पीसी हमारे को बिल्ड करना है फॉर गेमिंग एंड कंटेंट क्रिएशन। उसके बाद आया था हमारा मोस्ट लव्ड कंपोनेंट, हमारा ग्राफिक कार्ड, क्योंकि इसी की वजह से गेम में चलती है, और सिर्फ गेम ही नहीं, प्रोडक्टिव टास्क में ग्राफिक कार्ड का बहुत बड़ा रोल है। और जो हम ग्राफिक्स कार्ड यूज कर रहे हैं वो है Inno3D की तरफ से Twin X2 GeForce RTX 3060, जो हमारा 12GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है। अगर आप आज के डेट में पीसी बिल्ड कर रहे हो ना और आपके पास बजट कंस्ट्रेंट्स है, 4000 सीरीज के लिए जा सकते हो, तो भाई मिनिमम 3060 लगाना ये 12GB VRAM वाला। वैसे तो 3050 भी है, 2060 भी है, 1660 सुपर भी लोग यूज कर रहे हैं, लेकिन मैं कहूंगा 3060 आपको 25,000 से लेके 30,000 के बीच में मिल जाएगा अलग अलग ब्रांड्स में। और ये ग्राफिक्स कार्ड जो परफॉर्मेंस देता है गेमिंग के मामले में, प्रोडक्टिविटी के मामले में, वो अपने प्राइस को टोटली जस्टिफाई करने वाली है। एंड इस वीडियो में गेम टेस्ट आप देखना, हमने 1440p पे भी गेम टेस्ट करे इस कार्ड पे, और उसके अंदर भी अच्छी खासी परफॉर्मेंस दे जाता है। तो अंडर 80 के बजट था तो 3060 मेरे को लगा, इससे कम में सॉरी मैं तो कहूंगा कि आप भी मत लेना, और मैंने मिल लिया। और हाँ, पीसी बिल्ड तो हम बिना ग्राफिक कार्ड के भी कर सकते हैं अगर बजट बहुत ही ज्यादा टाइट हो, मतलब इनिशियल लेवल पे करना हो। लेकिन जो प्रोसेसर हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं ना 12400F, इसके अंदर डिस्प्ले आउटपुट नहीं है, तो ग्राफिक कार्ड मैंडेटरी है इस पीसी बिल्ड के लिए। अगर आपको बिना ग्राफिक्स कार्ड के पीसी बिल्ड करनी है तो आप या तो K वाला प्रोसेसर चूज करो, या जिसके अंदर कुछ भी ना लिखा हो, जैसे 13500 हमने लास्ट पीसी बिल्ड में यूज करा था ना, उसके अंदर हम iGPU से आउटपुट ले सकते हैं, तो आप अपने डिस्प्ले आउटपुट अपना बेसिक काम शुरू कर सकते हो, ग्राफिक कार्ड बाद में लगवा लेना। एंड उसके बाद आ जाती है भाई रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी हमारी। और भाई जब भी आप गेमिंग या प्रोडक्टिविटी पीसी बिल्ड कर रहे हो ना, तो मिनिमम 16GB रैम तो डालना, इसलिए हम भी यहाँ पे 16GB रैम यूज कर रहे हैं। जो हमारी
हमारी किंगस्टन की तरफ से फ्यूरी बीस्ट DDR4। और भाई जो किंगस्टन फ्यूरी बीस्ट सीरीज है ना, ये इनकी पॉपुलर सीरीज रही है। पहले नॉन RGB में आती थी, अब ये RGB में आने लगी है और हमें लाइटों से बहुत प्यार है। हमने कहा लाइटों वाली लगाएंगे। और हाँ, जब हम ताइवान गए थे, हमने किंगस्टन की वीडियो बनाई थी, उसके अंदर मैंने रैम दिखाई थी। मैंने कहा पीसी बिल्ड में यूज करनी तो बनती है ऐसा। और अगर आप इससे भी बजट में पीसी बिल्ड कर रहे हो तो आप किंगस्टन की वैल्यू रैम्स भी देख सकते हो, जो पीसीज और लैपटॉप्स दोनों के लिए आती हैं। फिर आ जाती है SSD, जो आज की डेट में हॉट टॉपिक बन रखी है भाई। एक्सटर्नल है, इंटरनल है। इंटरनल में भी आपको SATA SSD मिल जाती है, Gen 3, Gen 4, Gen 5 तक आ चुकी है अब तो। देखो सबसे पहले टाइप्स ऑफ SSD देख लो आप। यहाँ पे एक 2.5 इंचेस वाली ड्राइव आती है, जो कि इंटरनल वाली है हमारी। इसकी रीड एंड राइट स्पीड 200 से लेके 500 Mbps के आसपास होती है। जैसे भी हमने इन्फिनिक्स का लैपटॉप किया थोड़े दिन पहले, उसके अंदर SATA SSD लगी हुई थी। उसके अलावा जो सबसे कॉमन है आज की डेट में वो है M.2। उसके अलावा ये M-SATA भी आती है, छोटे साइज की होती है। ये कुछ लैपटॉप्स में भी यूज होते हैं या फिर हैंडहेल्ड डिवाइस नहीं आ रहे, जैसे स्टीम डेक हो गया आपका। और सबसे ज्यादा पॉपुलर ये M.2 वाली है, जिसमें आपने देखा होगा ना PCIe NVMe M.2 SSD आपका मेंशन होता है जब भी आप SSD बाय करते हो या फिर लैपटॉप बाय करते हो। अब यहाँ पे हमने भाई स्टोरेज में कोई कंजूसी नहीं करी है। अंडर 80K वाली पीसी बिल्ड है, थोड़ा और पैसा बचाने के लिए चाहता मैं Gen 3 भी यूज कर सकता था, लेकिन मैंने यहाँ पे Gen 4 SSD यूज करी है किंगस्टन की तरफ से। KC3000 जो हमारी Gen 4 SSD है, अप टू 7000 Mbps हमारे को रीड स्पीड इसके अंदर मिलेगी। एंड मैं कह रहा था ना भी कि Gen 3 भी मैं यूज कर लेता। अगर गेमिंग पीसी बिल्ड होती है ना, डेडिकेटेडली गेमिंग के लिए बिल्ड कर रहे होते तो वहां पे Gen 3 फिर भी चल जाती है। लेकिन Gen 4 जब प्रोडक्टिविटी की बात आती है ना, जहां पे आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हो, ह्यूज फाइल साइज वाली आपकी वीडियोस है, मल्टीटास्किंग चल रही है, कहीं पे एक्सप्लोरर खुला है, कहीं पे ब्राउजर खुला है, कहीं पे वीडियो एडिटिंग भी साथ में चल रही है, बहुत सारे टास्क चल रहे हैं, वहां पे Gen 4 SSD आपको चाहिए। क्योंकि रीड एंड राइट स्पीड जो Gen 4 SSD की है ना, अप टू 7000 Mbps, वहां पे चाहे आप गेमिंग कर लो, चाहे प्रोडक्टिविटी कर लो, चाहे वो पीसी का बूट टाइम ही क्यों ना हो गया, स्टोरेज पे भाई बहुत मैटर करता है। और एक चीज का ख्याल रखना, Gen 4 SSD के साथ जो आप मदरबोर्ड चूज कर रहे हो ना, उसके अंदर भी Gen 4 SSD का सपोर्ट होना चाहिए। और हमारे को किंगस्टन में स्टोरेज में अदर ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, जैसे NV2 SSDs हैं फॉर बजट यूजर्स, और किंगस्टन फ्यूरी रेनेगेड सीरीज SSDs भी आते हैं जो हीट सिंक के साथ आती है, डेडिकेटेडली गेमर्स और कंटेंट क्रिएटर्स के लिए। उसके बाद हमारा ठंडक वाला कंपोनेंट आता है, जो हमारे सीपीयू को ठंडा रखेगा। वैसे जो हमारा 12400F है ना, इसके साथ हमारे को स्टॉक कूलर मिलता है, लेकिन जो हमारा पर्पस है ना पीसी बिल्ड करने का, वो है हाई एंड टास्क करना, मतलब सीपीयू पे पड़ेगा अंधाधुन लोड, तो उसके अंदर हमारे को ठंडक थोड़ी ज्यादा चाहिए। लेकिन ज्यादा ठंडक भी नहीं हम कर सकते, जैसे कि AIO, क्योंकि हमारा जो बजट है वो अंडर 80K वाला है। तो यहाँ पे हम एयर कूलर यूज कर रहे हैं डीप कूल की तरफ से गैमेक्स सीरीज का AG400। और यहाँ पे जो एयर कूलर का फैन है वो हमारे को LED वाला मिलता है। RGB का वर्ड यूज नहीं करूंगा क्योंकि हम चेंज नहीं कर सकते, वो रेनबो इफेक्ट में चलता रहता है और बढ़िया लगता है, एकदम लाइट, एकदम FPS के साथ आएगी बढ़िया। और इस एयर कूलर को यूज करने का सिंपल सा रीजन है, एक तो इसकी प्राइसिंग भाई 1800 रुपीज का एयर कूलर है, और इस एयर कूलर की जो हीट सिंक है वो अच्छी खासी बड़ी है स्टॉक कूलर के कंपैरिजन में, और 12400F के हिसाब से बिल्कुल सही है। बाकी सीपीयू के थर्मल्स वगैरह को कैसे हैंडल करता है वो आगे मैं आपको गेम टेस्ट वगैरह में दिखाई दूंगा। अब हमारा जो लास्ट कंपोनेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इग्नोर्ड कंपोनेंट है, मतलब कोई इस पे जल्दी ध्यान नहीं देता। हमें देख लो ऑलमोस्ट एंड में लेके आ रहे हैं भैया, पावर सप्लाई भी लगानी होती है। अब इसको एंड में लाने का रीजन भी है, जब सारे कंपोनेंट्स डिसाइड हो जाते हैं ना, तब उसके बाद हमारे को पता लगता है कि कितनी पावर की हमारे को नीड है, कितने वॉट की पावर सप्लाई लेनी है। तो यहाँ पे जो हम PSU यूज कर रहे हैं वो है डीपकूल की तरफ से PK550D, जो हमारी 550 वॉट वाली पावर सप्लाई है। एंड ये 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफिकेशन के साथ आती है। और ये सर्टिफिकेशंस, कितने वॉट की पावर सप्लाई लगानी है, उसको कैलकुलेट कैसे करना है, किस किस टाइप की पावर सप्लाई आती है, मॉड्यूलर, सेमी मॉड्यूलर, वो सब आपको कैसे चूज करना है, उसके ऊपर ना हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है। इस वीडियो के बाद जाके आप देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक वगैरह दे दूंगा। और जैसे कि हमारा थोड़ा टाइट बजट है, तो हम जो पावर सप्लाई यहाँ पे यूज कर रहे हैं, ये नॉन मॉड्यूलर वाली पावर सप्लाई है, यानी कि सारी की सारी जो वायर्स हैं वो इससे कनेक्टेड है, वो आप रिमूव वगैरह नहीं कर सकते PSU से। ये थोड़ी कम रेंज में आती है, मॉड्यूलर वाली थोड़ी ज्यादा रेंज में आती है, जिसके अंदर वायर मैनेजमेंट आप अच्छा कर पाओगे। लेकिन वही बात है ना, अंडर 80 के तो यही बनता है। अभी हमारी इतनी सारी आइटमें हैं, इनको कहां लगाएंगे भैया? कैबिनेट के अंदर लगाएंगे। और कैबिनेट भी हमने काफी सस्ती चूज करी है, जो हमारी गैलेक्सी की तरफ से रेवोल्यूशन 05। और ये कैबिनेट आती है हमारी फ्रंट मैश के साथ, सामने आपको वो जाली वाली वाला माहौल मिल जाएगा। और इस कैबिनेट के अंदर हमारे 4 LED फैंस मिलते हैं, तो मतलब लाइटों के मजे आपको कैबिनेट में मिल जाएंगे। और लाइटें जितनी हम अपने पीसी के अंदर लगा रहे हैं, रैम के अंदर होगी, कूलर में होगी, वो सारी हमारे को दिखेंगी भी, क्योंकि ये ग्लास वाली कैबिनेट है, साइड से एकदम फुल ट्रांसपेरेंट मामला। तो भाई सारी सामग्री हमारी पूरी हो चुकी है। अब इस सामग्री को इस बड़ी सामग्री के अंदर लगाते हैं और अपनी सुंदर सी पीसी बिल्ड को तैयार करते हैं। तो भाई ये हो चुका है हमारा पीसी रेडी। इसके अंदर लाइटों के तड़के आप देख सकते हो, क्या बढ़िया लग रहे हैं। यहाँ पे जो हमारी कैबिनेट है, इसके अंदर 4 LED फैंस है। LED मतलब वही, आप इसके इफेक्ट्स वगैरह चेंज नहीं कर सकते। आपको एक पर्टिकुलर LED मिलेगी जिसके ऊपर ये जलते रहते हैं और लगते बहुत बढ़िया है। एंड हमारे एयर कूलर के अंदर भी लाइट है, एंड जो हमारी रैम है उसके अंदर भी हमारे को RGB मिल जाती है। तो ओवरऑल जो लुक निकल के आ रही है वो एकदम बढ़िया गेमिंग वाली निकल के आ रही है। आपकी टेबल पे ऐसा पीसी रखा होगा तो लोग पूछेंगे भाई साहब
है तो कुछ मामला। एंड देखो भाई यहाँ पे लुक सब कुछ नहीं होती यार, आरजीबी से एफपीएस थोड़े बहुत मिल जाते हैं एक्स्ट्रा हमारे को, जो हमारा पर्सनल जोक है, हम तक रहना चाहिए। सबसे ज्यादा मैटर करती है भाई परफॉर्मेंस, उसके लिए निकाले हमने बेंचमार्क्स। सिनेमैक्स 2024 का स्कोर आप देख सकते हो 7600 के आसपास जीपीयू स्कोर निकल रहा है एंड 659 एंड 94 हमारे सीपीयू के स्कोर हो गए मल्टी कोर सिंगल कोर में। उसके बाद सिनेबेंच R23 और उसके बाद हमने Geekbench 6 निकाला जो हमारे सीपीयू के बेंचमार्क होते हैं। एंड Geekbench 6 का हमने OpenCL स्कोर भी निकाला जो हमारे जीपीयू के लिए होता है। 90,000 के आसपास निकल गया है। 3060 मैंने आपको बताया था अच्छा खासा जीपीयू है हमारा। उसके बाद ये रहा हमारा क्रॉस मार्क का बेंचमार्क। देन हमने निकाला 3D मार्क टाइम्स पाई, अच्छे खासा स्कोर है, चाहे टोटल हो चाहे सीपीयू चाहे जीपीयू, वीडियो पॉज करके देख लेना। देन हमारा पीसी मार्क 10 6500 के आसपास जो कि अच्छा स्कोर है। और उसके बाद ब्लेंडर बेंचमार्क निकाला 2200 के आसपास स्कोर निकल गया है। देन ये हमारे सामने वीरे बेंचमार्क है जिसका सीपीयू स्कोर 8600 के आसपास है। एंड उसके बाद जीपीयू का कूडा स्कोर निकाला 837, देन जीपीयू का RTX स्कोर 1130 के आसपास। ये सारे बेंचमार्क्स के बारे में जिसको थोड़ी सी भी कंफ्यूजन है, आप कोई भी पीसी बिल्ड की वीडियो देखोगे मेरे चैनल पे उसमें लगभग आपको सारे बेंचमार्क मिलेंगे। एक दो बेंचमार्क अभी हमने रिसेंटली ऐड करे हैं जैसे सिनेमैक्स 2024 और वीरे वगैरह, तो कंपैरिजन में काफी काम आ जाते हैं। नंबर कंपेयर करो, अपनी बाइंग चॉइस बनाओ। एंड अब बात कर लेते हैं ग्राउंड रियलिटी की, भाई ये जो पीसी हमने बिल्ड किया है ये परफॉर्मेंस कैसे निकाल के दे रहा है। पिछले लगभग 3-4 दिन से हम इसको यूज कर रहे हैं एंड ये हमारा प्राइमरी एडिटिंग पीसी बना हुआ है इस टाइम पे। लाइक जो आप ये वीडियो भी देख रहे हो ना, वो इसी पे एडिट होगी शूट होने के बाद। एंड इसके ऊपर हमने और भी 4K के प्रोजेक्ट्स एडिट करे, जो हमारी 4K 60 की फुटेज हम इसके ऊपर एडिट कर रहे हैं, जो हम जिस पे शूट करते हैं एकदम ऐसे एकदम स्मूथ मामला। और ये जितनी भी फुटेज हम रिकॉर्ड करते हैं कि 8 बिट में रिकॉर्ड करते हैं, 4K 60 FPS की 8 बिट वाली फुटेज आराम से एडिट होगी इसके ऊपर। लाइक हमने ए रोल रखा हुआ था, ए रोल के ऊपर बी रोल्स भी थे, उसके ऊपर सेकेंडरी कैमरा भी था, देन इफेक्ट्स वगैरह हो गए, बैकग्राउंड म्यूजिक हो गया, साउंड इफेक्ट्स वगैरह हो गए। वो सब लगाने के बावजूद भी इसके अंदर परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं है। एंड अगर हम वीडियो एक्सपोर्टिंग की बात करते हैं तो भाई 3060 जीपीयू है जिसके अंदर एक्सपोर्टिंग के टाइम पे डेडिकेटेडली जीपीयू पे लोड आता है एंड अच्छी खासी स्पीड हमारे को मिल जाती है। अब वीडियो में एक्सपोर्टिंग का टाइम कितना लगा, कौन सी वीडियो में उसमें कितने इफेक्ट्स हैं, कितनी लेयर है, क्या कुछ है, वो वीडियो टू वीडियो वेरी करता है। उसके बारे में बात करके आई थिंक कोई फायदा भी नहीं है। और एडिटिंग हमारी इतनी स्मूथ पता है कैसे रही, इसके अंदर जो हमने Gen 4 SSD लगाई है उसकी रीड एंड राइट स्पीड आप अपने सामने देख सकते हो। 6800 के आसपास रीड स्पीड निकल गया एंड 6000 के आसपास राइट स्पीड निकल गई। और अच्छी रीड एंड राइट स्पीड होने की वजह से जो हमारी बड़ी बड़ी फाइल्स हैं वो बढ़िया रीड होती है, उसकी वजह से जो एक्सपीरियंस मिलता है वो हमारे को स्मूथ मिलता है। चाहे वो फाइल्स की इंपोर्टिंग हो, जीपीयू में रेंडरिंग का काम होता है, लेकिन रेंडरिंग के साथ साथ रीड एंड राइट अच्छी होगी तभी तो फाइल्स को जल्दी से रीड करके जल्दी एक्सपोर्ट वो मारेगा, तो एडिटिंग एक्सपीरियंस इसलिए भी बढ़िया हो जाता है। उसके अलावा आपको इसके ऊपर 3D मॉडलिंग, रेंडरिंग, आफ्टर इफेक्ट्स वाले काम करने हैं, आर्किटेक्चर वाले काम करने हैं, आपको 3D मॉडल्स बनाने हैं, इलस्ट्रेटर वगैरह चलाना है, तो इसके अंदर जो हमने 3060 लगाया वो 12GB VRAM के साथ आता है। अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकाल के दे देता है इन सारे टास्क में भी। और अच्छी परफॉर्मेंस होने का एक और रीजन भी है, 16GB RAM, जहां पे ज्यादा प्रोडक्टिव टास्क आप करते हो ना, वहां पे सीपीयू की मल्टी कोर परफॉर्मेंस और रैम और साथ में जीपीयू, इसको कुल मिला के जो परफॉर्मेंस निकल के आती है वो भी इस प्राइस पॉइंट के पीसी से जो हमने बिल्ड करा है वो काफी अच्छी निकल के आती है। और आखिरी में कंटेंट क्रिएटर्स के लिए मैटर करता है फोटोशॉप। जब इतने सारे टास्क इतने आराम से करवा गया तो फोटोशॉप चलाने में तो भाई कोई दिक्कत आएगी नहीं, कोई ऐसी टेंशन लेने वाली बात नहीं। जितनी मर्जी हैवी फोटो डालो, जितनी मर्जी लेयर की एडिटिंग करो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। एंड भाई देखो प्रोडक्टिविटी में ना एक चीज का हमेशा ध्यान रखना, जिस टाइप का प्रोजेक्ट होगा ना पीसी वैसी परफॉर्मेंस देगा। कुछ लोगों के लिए ये i5 के साथ 3060 भी ओवरकिल है, बट कुछ लोगों के लिए भाई ये बहुत कम है, क्योंकि कुछ लोगों के प्रोजेक्ट्स बड़े हो जाते हैं, उसके अंदर लेयर ज्यादा ऐड हो जाती है, ज्यादा फाइल्स ऐड हो जाती है, ज्यादा इफेक्ट्स ऐड हो जाते हैं, बहुत सारी चीजें वैरी करती है प्रोडक्टिविटी के अंदर। तो जिस टाइप का आपका काम होगा ना उस टाइप की पीसी बिल्ड आप करना। ये वाली पीसी बिल्ड एकदम ऑप्टिमम चॉइस हो सकती है एक इंटरमीडिएट कंटेंट क्रिएटर के लिए। जो टास्क मैंने आपको बताया वो सब आप इस पर आराम से कर पाओगे। और बहुत लोगों के माइंड में डाउट आ रहा होगा कि एयर कूलर लगाया 12400F के ऊपर तो कैसे टेंपरेचर्स वगैरह रहे। हमारा जो रूम टेंपरेचर इस टाइम पे वो 22 डिग्रीज के आसपास है एंड उसके हिसाब से मैक्सिमम टेंपरेचर्स 55 to 60, उससे ऊपर नहीं गए प्रोडक्टिव टास्क करते हुए। एंड हाई टेंपरेचर पे कहूंगा पीसी बिल्ड में 80-85 से ऊपर जाते हैं ना तो कहते हैं भाई ज्यादा टेंपरेचर है तो आप AIO यूज कर लो। यहाँ पे एयर कूलर अपना बढ़िया काम कर रहा है। और हमने करे इसके अंदर गेम टेस्ट 1080p में भी, और कुछ गेम्स हमने 1440p में भी करे। भाई 3060 1440p में कैसा परफॉर्म करेगा, तो गेम टेस्ट पे आप नजर मारो, उसमें टेंपरेचर का भी काफी आइडिया मिल जाएगा एंड परफॉर्मेंस का भी। फिर बात करते हैं कंक्लूजन की। स्टार्ट करें हम सबसे पहले वैलोरेंट से। सेटिंग्स को रखा है हमने यहाँ पे हाई पे और रेजोल्यूशन 1080p है। शुरुआत में सारे गेम हम 1080p पे टेस्ट कर रहे हैं एंड ये जैसे कि हमारा सीपीयू इंटेंसिव गेम है 1080p में हमारे को 350-400 FPS के आसपास मिल रहे हैं। जैसा 12400F परफॉर्म करता है उस हिसाब से बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है। फिर हमने टेस्ट किया CS2 वेरी हाई सेटिंग्स पे और रेजोल्यूशन यहाँ पे भी 1080p है एंड यहाँ पे आराम से हमारे को एवरेज 150 FPS के आसपास मिल रहे हैं। और जो हमारा भाई काउंटर स्ट्राइक नए वाला है ना, ये जीपीयू इंटेंसिव हो चुका है, 5.5GB के आसपास जीपीयू VRAM यूज कर रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी ऊपर जीपीयू के स्टैट्स है, फिर सीपीयू के स्टैट्स है, रैम है और फिर FPS है, ये सब आपको पता ही होगा। एंड देन वी आर टेस्टिंग Far Cry 6 ऑन अल्ट्रा सेटिंग्स। यहाँ पे कोई भी अपस्केलिंग वगैरह हमने लगाई, रॉ परफॉर्मेंस आ रही है, 100 FPS के आसपास मिल रहा है अल्ट्रा सेटिंग्स पे। और यहाँ पे 16GB रैम है, उसके आप देख सकते हो 10GB के आसपास रैम यूज हो रही है। और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने। एयर कूलर अच्छा काम कर रहा है इसके ऊपर, 40 डिग्रीज के आसपास सीपीयू टेंपरेचर जो एकदम चिल्ड साइड है। एंड देन वी आर टेस्टिंग GTA 5 ऑन वेरी हाई सेटिंग्स 1080p रेजोल्यूशन और यहाँ पे आराम से हमारे को 140-150 FPS मिल रहा है, बढ़िया प्लेबल, क्या मोर देन प्लेबल FPS मिल रहा है। उसके बाद हमने टेस्ट किया गॉड ऑफ वॉर अल्ट्रा सेटिंग्स पे, लेफ्ट साइड में DLSS ऑफ है, राइट साइड में रखा हमने क्वालिटी पे
और यहाँ पे दोनों के बीच में 30 to 40 FPS का डिफरेंस मिल रहा है DLSS ऑन और ऑफ में। और यहाँ पे मैं कह सकता हूँ भाई अल्ट्रा सेटिंग्स पे 1080p में 3060 हमारा बढ़िया गेम प्ले करवा देता है। यहाँ पे 160-170 वॉट तक पावर ड्रॉ कर रहा है। जीपीयू हमारा 6 GB के आसपास VRAM यूज हो रही है। वैसे तो 12 GB VRAM वाला ग्राफिक्स कार्ड है, लेकिन इतनी इनफ है और बढ़िया गेम प्ले करवा रहा है। उसके बाद हमने टेस्ट किया लास्ट ऑफ अस। यहाँ पे लेफ्ट साइड में DLSS ऑफ है, राइट साइड में DLSS को क्वालिटी पे रखा है और सेटिंग्स को रखा हमने हाई पे। और यहाँ पे हाई सेटिंग्स में आराम से हमारे को 75 to 80 FPS मिल रहा है। तो अगर आप वेरी हाई सेटिंग्स पे भी खेलोगे तो आराम से 60 FPS वाली गेमिंग करवा देगा। ग्राफिक कार्ड अच्छा खासा कैपेबल है। फिर हम टेस्ट कर रहे हैं Forza Horizon 5। लेफ्ट साइड में DLSS ऑफ रखा है, राइट साइड में रखा है क्वालिटी पे और सेटिंग्स को यहाँ पे हमने रखा है अल्ट्रा पे। अल्ट्रा करने के बाद ना नीचे आप रे ट्रेसिंग भी देख सकते हो, वो हाई पे हो जाती है। और यहाँ पे बढ़िया हमारे को 80-90 FPS के आसपास मिल रहे हैं दोनों DLSS ऑफ और ऑन पे। बाकी रैम आप देख सकते हो 12 GB के आसपास यहाँ पे कंज्यूम हो रही है, 6.5 GB के आसपास GPU कंज्यूम हो रहा है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो जो स्पेक्स हमने यूज करी है फॉर प्रोडक्टिविटी और फॉर गेमिंग, वो बजट के हिसाब से एकदम बढ़िया यूज करी है। एंड उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं RDR2 1080p पे टेस्ट कर रहे हैं। फेवर क्वालिटी हमने रखा है, यानी कि अल्ट्रा सेटिंग्स। लेफ्ट साइड में DLSS ऑफ है, राइट साइड में रखा DLSS को क्वालिटी पे। और यहाँ पे हमारे को एवरेज 70 to 80-85 FPS के आसपास मिल रहे हैं, जो कि काफी अच्छे खासे हैं। RDR2 काफी ज्यादा ग्राफिक्स इंटेंसिव गेम है, तब भी परफॉर्मेंस बढ़िया निकल के आ रही है। उसके बाद कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरज़ोन 2.0 एक्सट्रीम पे टेस्ट करा है। यहाँ पे भी DLSS का सेम सिनेरियो रखा है लेफ्ट और राइट साइड में। और यहाँ पे हमारे को रॉ परफॉर्मेंस में बढ़िया 65 to 75 FPS के आसपास मिल रहा है। और वहीं पे DLSS क्वालिटी पे लगाने के बाद 100 FPS के आसपास मिल रहा है। और अगर हम चाहें तो सेटिंग्स को और गिरा के इससे ज्यादा FPS भी निकाल सकते हैं। मैंने एक्सट्रीम पे आपको दिखा दिया। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं हॉगवर्ट्स लेगेसी, जिसमें हमने सेटिंग्स को रखा अल्ट्रा पे और DLSS का सिनेरियो सेम है, लेफ्ट साइड में ऑफ, राइट साइड में क्वालिटी पे। और यहाँ पे आप परफॉर्मेंस देख सकते हो अल्ट्रा सेटिंग्स पे रॉ परफॉर्मेंस में एवरेज 60 FPS हमारे को मिल रहा है, जो कि अच्छे खासे प्लेबल है AAA टाइटल के हिसाब से। और वहीं पर DLSS लगाने के बाद तो भैया बस क्या ही बोलूं, FPS पे FPS आ रहे हैं। और ये DLSS 2.0 है, क्योंकि 3000 सीरीज का ग्राफिक्स कार्ड है। 4000 सीरीज के अंदर हमारे को DLSS 3 का सपोर्ट मिलता है, जिसमें AI जनरेटेड फ्रेम्स ऐड किए जाते हैं। उसके अंदर और भी तगड़ा फ्रेम रेट मिलता है, मतलब उन्हीं गेम्स में जिसमें DLSS 3 का सपोर्ट होता है। उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस। और यहाँ पे भी हमने DLSS को रखा क्वालिटी पे राइट साइड में, वेरी हाई सेटिंग्स पे टेस्ट कर रहे हैं। रे ट्रेसिंग अभी हमने ऑफ रखी है। और ये जो इसके अंदर DLSS यूज हुआ है वो 2.0 वाला ही है, फ्रेम जनरेशन वाला नहीं है। एंड यहाँ पे आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, सेम से FPS मिल रहे हैं DLSS ऑन ऑफ पे। कभी ज्यादा हो रहे हैं DLSS क्वालिटी पे, कभी नहीं। बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने। AAA टाइटल बढ़िया 3060 पे आराम से है, वेरी हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स पे आप खेल सकते हो 1080p पे। उसके बाद हमने सेम सेटिंग्स रखी, लेकिन इस बार रे ट्रेसिंग को हमने हाई पे कर दिया था। एंड रे ट्रेसिंग को हाई पे करने के बाद भी 60 to 70 FPS रॉ परफॉर्मेंस में मिल रहा है। DLSS लगाने के बाद भी लगभग सेम सी परफॉर्मेंस मिल रही है। और यहाँ पे 9 GB VRAM हमारी यूज हो रही है। तो ग्राफिक्स कार्ड अच्छा खासा कैपेबल है और अच्छी खासी गेमिंग आपको करवा देगा, लाइक स्पाइडरमैन जैसी। फिर जरा पीसी की जान निकालने के लिए साइबरपंक टेस्ट कर रहे हैं अल्ट्रा सेटिंग्स पे। लेफ्ट साइड में DLSS ऑफ है, राइट साइड में DLSS क्वालिटी पे और रे ट्रेसिंग ऑफ है यहाँ पे हमारी। और यहाँ पे आप देख सकते हो आराम से हमारे को 60 to 70 FPS मिल रहा है रॉ परफॉर्मेंस में, और 80-90 FPS DLSS 2.0 लगा के। फ्रेम जनरेशन नहीं मिलेगा, बार बार बोल रहा हूँ। और बाकी सारे स्टैट्स आपके सामने है। CPU टेम्परेचर अभी भी एकदम ठंडे साइड चल रहा है, 50 डिग्रीज के आसपास। फिर हमने सेम सेटिंग्स रखी अल्ट्रा पे एंड यहाँ पे रे ट्रेसिंग को भी अल्ट्रा कर दिया था। और बाकी DLSS का सिनेरियो सेम ही है। और यहाँ पे हमारे को एवरेज 30 FPS मिल रहा है रॉ परफॉर्मेंस में, जो कि प्लेबल नहीं होते। लेकिन अगर DLSS लगा दोगे तो 50-60 FPS मिल जाएंगे अल्ट्रा सेटिंग्स पे साइबरपंक में। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस पीसी पे किस टाइप की गेमिंग आप कर पाओगे 1080p रेजोल्यूशन पे। देन हमने सोचा 1440p पे भी गेम टेस्ट कर लेते हैं। अल्ट्रा पे टेस्ट कर रहे हैं Forza Horizon 5 को। एंड भाई अल्ट्रा सेटिंग्स पे 1440p पे यहाँ पे 60 to 70 FPS मिल रहा है हमारे को। एंड यहाँ पे हमने कोई DLSS यूज नहीं किया, कोई अपस्केलिंग मेथड नहीं है, तब भी ऐसी परफॉर्मेंस मिल रही है। उसके बाद हमने टेस्ट किया GTA 5 वेरी हाई सेटिंग्स पे। और वेरी हाई सेटिंग्स पे 1440p पे हमारे को 130-140 FPS के आसपास मिल रहा है, जो कि काफी सही है। एंड 1440p में मेरे को लगा लास्टली एक बार RDR2 भी टेस्ट करके देख लेते हैं। यहाँ पे हमने अल्ट्रा सेटिंग्स रखी और यहाँ पे हमने DLSS को भी ऑफ रखा। उसके बावजूद भी 1440p पे हमारे को 60 एवरेज FPS मिल रहे थे, जो कि बहुत सही है। तो इससे आपको अंदाजा हो गया होगा कि जो हमारी पीसी बिल्ड है वो 1440p गेमिंग काफी हद तक हैंडल करने लायक हमने बनाई है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे गेम्स 1440p पे चल जाएंगे, बट यस आप 1440p पे गेमिंग कर सकते हो, किसी पे अल्ट्रा में, किसी में हाई में, किसी में लो में, किसी में मीडियम में। लेकिन यस 1440p में गेम चला तो पाओगे आप। इसलिए हम भी यहाँ पे 16 GB रैम यूज कर रहे हैं। तो भाई ये थी हमारी अंडर 80K वाली पीसी बिल्ड, जो कंटेंट क्रिएटर्स या गेमर्स अपने लिए बिल्ड कर सकते हैं। अगर उनका काफी टाइट बजट है 60, 70, 80K तक, तो ये वाली स्पेसिफिकेशन के लिए आप मिनिमम जाओ, इससे कम मत जाना, वरना वैसी परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी जैसी आपको चाहिए अपने वर्क फ्लो के हिसाब से। बाकी अगर आप बजट थोड़ा सा बढ़ा सकते हो तो प्रोसेसर आप 13 जनरेशन के लिए जा सकते हो, थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस आपको दे देगा। एयर कूलर की जगह AIO लगा सकते हो, DDR4 की जगह DDR5 रैम लगा सकते हो। वो तो वही बात होगी ना, जितनी चीनी डालेंगे चाय उतनी मीठी बनेगी। ये हमारी चाय 80,000 में इतनी मीठी बन सकती थी भाई साहब। एंड भाई अगर डिफरेंट बजट्स की पीसी बिल्ड देखनी है, लाइक 1 लाख, 1.2 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख तक पीसी बिल्ड हमने अपने चैनल पे कर रखी है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो अगर आपको उतना बजट है। वरना मजे लेने के लिए तो हमारी वीडियो तुम देख ही रहे हो। मजा आया वीडियो देख के तो भाई साहब लाइक मारो, पहली बार आया सब्सक्राइब मारो। और इस टाइप की और कोई पीसी बिल्ड की आपकी डिमांड है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, हम पूरी करने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय।